अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो सुबह तो नहीं हो रही वैसे, तो नए दिन का आगाज़ हो गया है। तो मैं उठ चुका हूँ। मैंने बहुत सारी स्टडीज़ वगैरह भी कर ली हैं अपनी। बहुत सारे बुक्स मैंने जो मेरे डेली रूटीन में जो पढ़ता हूँ वो सारे पढ़ के अभी मैं लगा हूँ खाना खाने बैठ गया हूँ। तो आज पाया है। तो सुबह सवेरे तकरीबन पहला खाना है, तो नाश्ता भी यही है और लंच भी यही है। तो मैं बैठ गया हूँ यहाँ पे तसल्ली के साथ अभी खाने लगा हूँ पाया। तो बड़े जानवर का जो है पाया है, तो उसे मैं एक निवाला आपको भी खा के दिखाऊँ ताकि आपका भी जो है मूड बना रहे ब्लॉग में। तो उसके लिए मुझे एक निवाला उठाना पड़ेगा, वो भी ऐसा जानदार किस्म का, ताकि मुझे भी पहले निवाले में मज़ा आ जाए और आपको देख के भी पहला निवाला ऐसे खुशी हो जाए कि भाई हम जिसे देख रहे हैं तो वो फुल यारबाश बंदा है। तो ये पाया है, फुल मेरा निवाला पाए से भरा हुआ है। तो अभी इसको डालेंगे मुंह में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मिलते हैं नाश्ते के बाद, खाने के बाद, थोड़ी देर के बाद। तसल्ली से खा लूँ, सारा तो खा के नहीं दिखा सकता। फिर मिलते हैं।